हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज भी जो है खरगोशों ने मुझे फुल तंग किया हुआ है। और ये देखें ज़रा, आज भी इन्होंने ये पूरा जो है ना नीचे गंद फैला दी है। और अब जो है ना मैंने इनको नहीं रखना, मैं इनको देने जा रहा हूँ जहाँ से लेके आया था वहाँ वापस। और मेरा जो है ना दिल कर रहा है कि चूज़ों को ना नीचे शिफ्ट कर दूँ, ये वाले पिंजरे में कुछ और लेके आऊँगा। देखते हैं वहाँ पर मुझे क्या पसंद आता है, जाके ना मैं आपको दिखाता हूँ। और सबसे पहले जो है ना ये मैं पिंजरों की सफाई वगैरह कर लेता हूँ, चूज़ों को नीचे शिफ्ट कर देता हूँ, खरगोशों को पिंजरे में डाल के ले जाता हूँ और जाके कुछ देखते हैं। कोई भी बर्ड वगैरह का मुझे पसंद आए बर्ड लेऊंगा मैं, और कोई शायद चीज़ नहीं, क्योंकि बर्ड का जो मुझे पता है जो है ना इतना कुछ होता नहीं है। और इन्होंने जो है ना, क्योंकि ये ज़्यादातर रहते हैं मिट्टी में रहते हैं, मिट्टी तो मेरे पास यहाँ पर है नहीं, घर पे अवेलेबल कहीं पे भी नहीं है। और ये ज़्यादातर जो है ना ऐसे ही बैठे रहते हैं अंदर, इनको घूमने फिरने की आदत होती है। और मैंने कहा नहीं, ऐसे ठीक भी नहीं है साथ मेरे लिहाज से, कि इनको जो है ना मैं दे के और जहाँ से लेके हम वापस दे देता हूँ उसको, जाके उसको कहता है यार रख लो। और मैं कुछ ना कुछ साथ जो है ना बर्ड वगैरह कुछ देख के जो पसंद आता है मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये मैं ले रहा हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं पिंजरा साफ़ करता हूँ, चूज़ों को नीचे शिफ्ट कर देता हूँ, खरगोशों को जो है मैं ले जाता हूँ। तो दोस्तों खरगोशों को जो है ना मैं यहाँ पर खुला छोड़ देता हूँ बाहर, यहाँ पर घूम फिर लेंगे। और इसको भी मैं बाहर निकाल देता हूँ। आप लोग यहाँ पर मस्ती करो, खेलो। दरवाज़ा मैं कमरे का बंद कर देता हूँ और चूज़े तो अंदर ही हैं। खरगोशों को मैंने बाहर निकाल दी है। अब ये पिंजरे को मैं धो लेता हूँ। दोस्तों सबसे पहले जो है ना पिंजरे को ना अच्छी तरह मैं वॉश कर लेता हूँ, जिसमें मैंने चूज़े रखने हैं। अब मैंने इसमें चूज़े रखने हैं कि कोई इसमें कुछ जरासीम कुछ ना रह जाए, जिसकी वजह से वो चूज़े मेरे बीमार ना हो जाए। सारा जो है अच्छी तरह से मैं इसको वॉश कर लेता हूँ। इनकी जो ट्रे है वो भी मैं वॉश कर लेता हूँ, जो वो ट्रे पड़ी है सारी गंद से भरी भरी है वो भी वॉश कर लेता हूँ, चूज़े इसमें रख देता हूँ। तो दोस्तों मैंने चूज़ों को जो है जी इस पिंजरे में शिफ्ट कर दी, ये भी पिंजरा मैंने खाली कर दी है, इसको मैं वॉश कर लेता हूँ। खरगोशों को जल्दी से इसमें बंद करके लेके जाता हूँ मैं इनको। तो दोस्तों मैंने चूज़ों का पिंजरा उठा के अंदर रख दिया और खरगोशों को मैं जो है ना मैंने उस पिंजरे में बंद कर दी है। और इन्होंने यहाँ पर भी काम दिखा दी है। ये देखें ज़रा, अभी थोड़ी देर ही हुई है, पूरा घर फिरते रहे, कहीं पर भी इन्होंने कुछ भी नहीं किया, यहीं पे इसके अंदर ही पिंजरे के अंदर ही। ये देखे ज़रा, ये इनके काम है। तो दोस्तों पिंजरे को मैंने जो है बाइक पे बांध लिया है और लेके इनको चलते हैं, वापस दे के आते हैं, कुछ ना कुछ और कुछ लेके आते हैं। चलो जी, आपका जाने का टाइम आ चुका है, बहुत रैली है मेरे पास। तो मैंने यहाँ पर इनको वापस कर दिया है। और मैंने जो लिए हैं ना ये फिंचेस लिए हैं मैंने, ये जावा इनको कहते हैं, जावा फिंच। ये दो मुझे पसंद आई हैं, ये मैंने लिए हैं। इनके लिए मैं खाना पानी भी ले लेता हूँ और जो भी चीज़ें इनके लिए चाहिए ज़रूरत की वो लेता हूँ मैं। तो दोस्तों मैंने पिंजरे में एक जो है डंडी लगवा ली है, इनका दाना पानी भी ले लिया यहाँ पर। ये रहा, ये चूज़ों का है, ये इनका है। और जल्दी से चलते हैं घर वापस। तो दोस्तों अपनी जो है मैं जावा फिंचीस को है, जो जावा का जो है ना इसका पता नहीं क्या नाम है, मेरे जेहन में नहीं आ रहा। अब जावा इसको कहते हैं, जावा फिंच कहते हैं। और ये जो है मैं घर ले आया और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैं जावा फिंचीस ले आया। और पहला बर्ड जो है ना, बर्ड दूसरा बर्ड है मेरे पास और मेरे मिनी ज़ू में, और मुझे बड़ी खुशी हो रही है। और जल्दी से इसको जो है ना चूज़ों के पास रख देता हूँ, अंदर अंधेरा है, ये चूज़े पड़े हैं। और जब मरियम के आने का वेट करते हैं, उसकी जो खुशी है, जो उसका जो है, पहले मैं देखूंगा क्या करती है, आगे देखते हैं उसके रिएक्शन। और मरियम भी गई हुई है ट्यूशन, जैसे ट्यूशन से आती है तो देखते हैं मरियम के क्या रिएक्शन है। और जल्दी से मैं इनको अंदर रख देता हूँ। तो दोस्तों मैंने जो फिंचीज़ है मेरी जावा फिंचीज़, इनको मैंने यहाँ रख दी है और चूज़े नीचे रहे और फिंचीज़ ऊपर। और मुझे जो है ना यहाँ पर एक लाइट लगानी पड़ेगी, क्योंकि इस एरिए में ना रोशनी नहीं है मेरे पास। ये भी मैंने मोबाइल की जो है लाइट चलाई हुई है, जिसकी वजह से यहाँ पर रोशनी है। और एक बल्ब से भी इधर लगा हुआ है, और मुझे यहाँ पर एक बल्ब लगाना चाहिए जो इस एरिए में जो है ना मेरे रोशनी रहे। तो दोस्तों मरियम अभी तक आई नहीं है और मेरा भी आप हालात देख सकते हैं, पसीने से लथपथ हूँ मैं। और जल्दी से मरियम के आने का इंतज़ार करते हैं, जैसे ही आती है मरियम फिर मैं आपको उसके रिएक्शन दिखा। तो दोस्तों मरियम आ चुकी है घर। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। कहाँ है? आपने तो देखा ही नहीं। किधर है? किधर है? मरियम को तो नजर ही नहीं आ रही। मरियम चुप, उसके बीच में ही है।
तो किधर है? इधर थे। इधर है छोट उनको जा रही हूँ। ये प्यारे हैं? छिपकली जैसे है। क्या हुआ? छिपकली जैसे है। छिपकली नहीं है बेटा, बेटा छिपकली नहीं है ये बर्ड है, बर्ड। कौन सी? जावा, जावा फिंच है ये। कौन सी है? इनको यहाँ पर करो। चूजे तो नीचे है, मस्त अपना जो है खाना छाना खा रहे हैं, और इनको भी मैं खाना छाना डाल देता हूँ। और ये भी जब से आए हैं मेरा हाल है ऐसे ही हैं, और पानी शानी मैं इनको डाल गया था, और इनको मैं खाना छाना डाल देता हूँ। ठीक है, इनको खाना डाल दे मरियम। ये वाली लाता कर दो, ये इधर आ जाएगी, ये नीचे आ जाएगी। कौन सी? ये वही है ना? हाँ हाँ ये इसको ऊपर कर दो, ये वाली। ठीक है, ये वाली ऊपर कर दो, ये वही है। ये नीचे कर दो, ये नीचे कर दो यहाँ पर। चलो मैं ऐसे कर देता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों आप सबने मरियम का रिएक्शन देख ही लिया है, और वो तो कह रही थी छिपकली जैसे, छिपकली जैसे। उसका रिएक्शन कुछ मुझे ठीक नहीं लगा। तो दोस्तों अभी मेरे पास ही मरियम खड़ी है, ये देखा ज़रा कहाँ चली गई है। ये क्या छिपकली जैसे लगते हैं? हाँ, मुझे लगा कहाँ है, मुझे लगा फिर आते साथ ही ढूंढ रही है, ये कहाँ है, कहाँ है। मैं कहा बेटा वो सामने है ऊपर, वो समझी कि ऊपर चूजे हैं, नीचे कुछ नया आया है। खरगोश चले गए बेटा, रैबिट साहब के चले गए। मुझे लगा कहाँ है, कहाँ है, ये कहाँ है, मुझे फिर पता चला। मैंने कहा ये छिपकली जैसे। छिपकली जैसे? छिपकली थोड़ी है, इतने प्यारे बर्ड है मैं लेके आया हूँ। ये देखे ज़रा, इतने प्यारे बर्ड लेके आए हैं, और मैंने इनको खाना भी डाल दिया है। एक मेरे पास ये डंडी पड़ी हुई थी, ये मैंने बीच में लगा दी, चलो इनके बैठने उठने के लिए। ठीक है, मुझे लगा ये क्या रही थी, ये क्या रही थी। नहीं एक जैसा हो गया ना सारा, हाँ। ये एक जैसा हो गया सारा। ये वाला मैंने नीचे वाली ऊपर कर दी, नीचे नहीं लगा दी है, ऊपर वाली ऊपर एक जैसी हो गई, प्यारी प्यारी हो गई। दोनों लग रही है। क्या? इसमें खाना डाल गया, इसमें पानी डाल गया। हाँ, इसमें खाना और इसमें पानी डाल गया पीने के लिए उनके लिए। ठीक है, इसमें खाना डाल गया ना, ये दोनों नीचे बन जाते हैं। ये हमारे चूजे चलेंगे नीचे जाएंगे ना, नहीं 2 दिन में ही ना चले जाएंगे। फिर ये वाली डब्बी नहीं, ये नहीं जाएंगे, ये नहीं वापस जाएंगे। आप करो, पैरिट ले आओ कल। क्या? पैरिट कर ले आओ। बेटा ये पैरिट ही है, वाइट कलर के पैरिट है। नहीं, ये बर्फ है। बर्फ नहीं है बेटा, पैरिट है ये। पैरिट छोटे से कोई लगते हैं? ये बेटा पैरिट है। बाबा आपको क्या बताऊं, वो ये मुझे चिड़िया लगी है। बेटा चिड़िया नहीं, पैरिट है ये। चिड़िया होती है इसका। तो दोस्तों मरियम को जो है जी, ये जो पैरेट तो लगा ही नहीं। मैं कहा ये पैरेट ही होते हैं एक तरह के, कहते हैं नहीं ये चिड़िया है, ये छिपकली है, ये पैरेट नहीं है। एक इतने प्यार से मैं लेके आया हूँ, ऊपर से ये कह रही है ये छिपकली है। मुझे लगी कहाँ थे, मुझे लगी कहाँ है। बेटा अब आप ओवर एक्टिंग कर रही, मुझे लगे कहाँ थे कहाँ थे, बार बार यही आप कर रही हो। ऊपर लगे थे फिर नीचे है। दरअसल ये ना बहुत छोटे हैं, ये तकरीबन इतने इतने से हैं, एक मरियम के हाथ जितने जो है ना, एक एक बर्ड है। फिर बाग जैसे भी है। नहीं, तो उड़ते हैं ये। इनका आपने पिंजरा नहीं खोलना, यहाँ से ऐसे करके ऊपर नहीं करना, नहीं तो ये यहाँ से भाग जाएंगे। फिर कैसे पकड़ोगी आप? फिर मैं ऐसे कर जंप मार के पकड़ लोगी। ये ऐसे पकड़ूंगी, मुझे क्या होगा। पैर नीचे रखा तो ऐसे। तो दोस्तों आज का व्लॉग मैं यही पे एंड करता हूँ। व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।